जिन 6 मासूम बच्चों की किडनी फेल होने से मौत हो गई और उसका कारण था केवल ये कफ सिरप जो उनके माँ बाप ने उनको पिलाई थी। यदि आप भी अपने घर के बच्चे को कफ सिरप पिलाते हो तो मेरी बात ध्यान से सुन लो। हर माँ बाप एक ही गलती करते हैं, कफ सिरप की एक्सपायरी डेट देखकर अपने बच्चों को दवाई पिलाते हैं। अब आप बोलोगे सर एक्सपायरी डेट चेक करना तो अच्छी बात है, लेकिन असली बात यह है कि सिरप का ढक्कन खुलने के बाद केवल 1 महीने तक ही सिरप सेफ होता है। उसके बाद उसमें फंगस, बैक्टीरिया या केमिकल ब्रेकडाउन होने के चांसेस बनने लगते हैं जो बच्चों के लिवर और किडनी पर डायरेक्ट असर कर सकते हैं। भले उसकी एक्सपायरी डेट कितनी भी दूर हो, ये बात हर माँ बाप को पता होनी चाहिए।